इस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। देखिए अभी सुबह हो गया है, सुबह के 6:15 हो रहा है। अभी हम आए हैं यहाँ पे पार्क में। अभी तो यहाँ कोई नहीं है फिलहाल। अभी 2 लोग थे, वो देखिए आंटी हैं जो कुछ कर रहे हैं शायद। अभी देखो सुबह सुबह उतना गर्मी दिन में कितना अच्छा रहता है, माहौल भी मस्त रहता है। तो हमको कसरत करते रहना चाहिए। माइंड को भी हम रिलैक्स कर सकते हैं इससे। देख ही सकते हैं आप लोग कितना शांत है। ये बच्चे का झूला है, इस बच्चे का देख सकते हो आप लोग। और ये जो फिसल पट्टी है जो